नमस्ते दोस्तों एंड हैप्पी दिवाली। आप लोग कैसे हो? आई होप अच्छे होंगे। आज मैं फिर से लेके आई हूँ दिवाली स्पेशल नेपाली फूड रेसिपी। चलिए रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पे 1 केजी जितना मैंने चना दाल लिया है, थोड़ा सा काला दाल मिक्स किया है और इसको मैं ग्राइंड करूँगी मिक्सी जार में। आप लोग को ये चना दाल को शाम को ही भिगाना है, तभी अच्छे से ग्राइंड हो पाएगा। देखिए एक एक करके यहाँ पे ग्राइंड कर चुकी हूँ। उसके बाद मैंने अदरक और मिर्ची और लहसुन एक ही साथ पीसूँगी। आप लोग को अदरक थोड़ा ज़्यादा लेना है ताकि अदरक का स्वाद अच्छा आए इसमें। और उसके बाद इसमें मिक्स करना है अच्छी तरह, और 2 चम्मच जितना नमक। इसको उसके बाद अच्छी तरह मिक्स करना है। देखिए रेडी हो चुका है। अब मैं इसको तलूँगी। आधा लीटर जितना मैंने यहाँ पे ऑयल डाला है और एक एक करके मैं बनाते जाऊँगी। देखिए इस तरह बनाना है, छोटी छोटी गोला करना है। उसके बाद बीच में राउंड करना है। इसको ये नेपाली लोग ही बनाते हैं, नेपाली फूड है ये। स्पेशली दिवाली में बना लेते हैं ये। खाने में हल्का नमक और हल्का तीखा और अदरक और लहसुन का स्वाद अच्छी तरह आता है इसमें। बहुत अच्छा है और बहुत टेस्टी लगता है ये। देखिए ऐसी तरह बनाना है। इसको कहते हैं बटुक रोटी बोलते हैं हम लोग। दिवाली आ रहा है तो मैं एक एक करके थोड़ा थोड़ा करके मैं बनाते जा रही हूँ। पहले आप लोग को तेल को अच्छी तरह बॉईल होने देंगे और उसके बाद जैसे ही ये रोटी तलेंगे मीडियम फ्लेम में करेंगे, तभी अच्छी तरह अंदर तक पकेगा। स्पेशली ये दिवाली में ही बनाई जाती है। भटकी दाल का बनाई जाता है और काली दाल का और मटर का, सफ़ेद मटर का बनाई जाती है और चना दाल की भी बनाई जाती है। मैंने इसलिए चनाई दाल की बनाई हूँ और बहुत ही अच्छा लगेगा। आप लोग भी बना के खाइए।
यहाँ पे मैंने सब बटुक रोटी को एक एक करके बना के ख़त्म कर चुकी हूँ। देखिए मैंने अब एक प्लेट में सर्व की हूँ। देखिए कितना सारा बन रहा है। आप लोग भी बना के खा सकते हो, बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी लगेगा। आप लोगों को आज का रेसिपी कैसा लगा? यदि अच्छा लगा हो तो आप लोग मेरे यूट्यूब अरुणा होम किचन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। फिर दूसरे रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे आपके साथ। बाय।